ਲਿਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਮਨੀਸ਼ ਸਿਸੋਦੀਆ ਜੀ ਅੱਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਫਤਵਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉਸ ਫਤਵੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਗੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਜੇ ਝਾੜੂ ਚੱਲ ਜੇ ਤਾਂ ਕਮਲ ਨਹੀਂ ਉੱਗਦਾ ਫਿਰ ਕਿਉਂਕਿ ਕਮਲ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਗਦਾ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਝਾੜੂ ਨਾਲ ਚਿੱਕੜ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਕਮਲ ਉੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਅੱਜ ਭਾਰੀ ਫਤਵਾ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜਦਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਡੋਮੀਨੇਟਿੰਗ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਐਮ ਪੀ ਇੱਥੋਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਹੈ ਰਾਜਪਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਕ ਨੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਰਾਜਪਾਲ ਨੇ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਕ ਨੇ ਔਰ ਮੇਅਰ ਵੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਸੀ ਔਰ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਜੇਪੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਦਿੱਗਜਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਹਰਾਇਆ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਆਮ ਜੇ ਘਰ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਸਿਟਿੰਗ ਮੇਅਰ ਨੂੰ ਹਰਾਇਆ ਡਿਪਟੀ ਮੇਅਰ ਹਾਰਿਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਰੈਲੀ ਇੱਕ ਜਨਸਭਾ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਦੀ ਹੋਈ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਚਾਰ ਚਾਰ ਮੰਤਰੀ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਕਦੇ ਅਨੁਰਾਗ ਠਾਕੁਰ ਆ ਗਿਆ ਕਦੇ ਨਿਤਿਆਨੰਦ ਜੀ ਆ ਗਏ ਕਦੇ ਕੋਈ ਮੰਤਰੀ ਆ ਗਿਆ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਕਾਫੀ ਮੰਤਰੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਫਿਰਦੇ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਫਿਰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹੀ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਨਫ਼ਰਤ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੂੰ ਲੋਕ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਲੋਕ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹੀਆਂ ਨੇ ਸੂਝਵਾਨ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਦਿਖਾਤਾ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਵੋਟਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਘਰੋਂ ਚੱਲਿਆ ਬੂਥ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਉਹ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਕਦਮ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਸਿਟੀ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਦੁਬਾਰਾ ਸਿਟੀ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਦਾ ਦਰਜਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵਾਪਸ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਇਹ ਤਾਜ ਟਿਕਾਉਣ ਲਈ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਐਫਰਟ ਹੋ ਸਕੇ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾਇਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਮਨ ਬਣਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਸ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਇਸ ਜਿੱਤ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੌਸਲਾ ਹੋਊ ਕਿ ਹਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਖਤ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹਰੇ ਰੰਗ ਦੇ ਪੱਤਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ ਉਹ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਮੈਂ ਇਸ ਫਤਵੇ ਲਈ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਸਾਰੇ ਵੋਟਰਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਵਰਕਰਾਂ ਦਾ ਵਲੰਟੀਅਰਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦਰੀਆਂ ਵਿਛਾਈਆਂ ਪੋਸਟਰ ਲਾਏ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਟੀਮਾਂ ਦਾ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਦੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਟੀਮ ਵਰਕ ਹੈ ਟੀਮ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਟੀਮ 15 ਪਲੇਅਰਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਖੇਡ ਦੇ 11 ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਾਕੀ ਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਖੇਡ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਪਰ ਜੇ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਉਹ ਜਿੱਤ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਜਿੱਤ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੈਡਲ ਨੇ ਉਹ 15 ਦੇ 15 ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਸੋ ਸਾਡੇ ਬਾਕੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪਲੇਅਰ ਐਕਸਟਰਾ ਪਲੇਅਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਔਰ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਾਰਜਨ 'ਤੇ ਹਾਰੇ ਵੀ ਹਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਫਾਈਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਲੜੇ ਹਾਂ ਸੋ ਮੈਂ ਮਨੀਸ਼ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਲੈ ਸਕਦੇ आम आदमी पार्टी के बारे में चारों तरफ यही बात होती है कि काम की राजनीति करती है ईमानदारी की राजनीति करती है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने राजनीति का एक नया इतिहास लिखा उसके दम पर पूरे देश में आज अरविंद केजरीवाल मॉडल की चर्चा होती है विदेश से भी लोग अरविंद केजरीवाल जी का गवर्नेंस मॉडल देखने आते हैं और पूरे देश में अरविंद केजरीवाल जी के गवर्नेंस मॉडल का अब विस्तार हो रहा है धीरे धीरे आज चंडीगढ़ के नतीजे भी उसी की ओर एक बहुत बड़ा संकेत करते हैं आम आदमी पार्टी ने नारा दिया है कि एक मौका केजरीवाल को हम लोगों के बीच जाके ये कहते हैं कि आपने कांग्रेस को देखा बीजेपी को देखा इसको देखा उसको देखा एक मौका केजरीवाल को देखे थे यहाँ भी हमने यही नारा दिया था आखिर और चंडीगढ़ में आज जो नतीजे आए उससे साफ हो गया कि चंडीगढ़ के लोग इस नारे को आत्मसात कर चुके हैं इसको स्वीकार कर चुके हैं वो एक मौका अरविंद केजरीवाल जी की राजनीति को देखे देखना चाहते हैं।
आज चंडीगढ़ के नतीजों ने साफ कर दिया कि चंडीगढ़ के लोगों ने जो भगवंत भाई ने कहा कि सिटी ब्यूटीफुल को बनाए रखने का आगे बढ़ाने का सपना और जो नीचे चलता चला गया उसका ग्राफ उसको आगे लाने का सपना केजरीवाल जी की राजनीति में देखा कि वहीं से ये पूरा हो सकता है। अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब की जनता ने पहले ही मन बना रखा है कि अकाली बीजेपी को कांग्रेस को बार बार देख लिया, अब की बार एक मौका केजरीवाल जी को ही देना है। और दिल्ली का मूड देख के, पंजाब का मूड देख के, चंडीगढ़ में भी इस बार मूड बना और लोगों ने कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी को नकार के आम आदमी पार्टी को चुना। इसीलिए उनके वर्तमान मेयर, दो उनके पुराने मेयर, उनके यूथ के अध्यक्ष, उनके महिला के अध्यक्ष, महिला विंग के अध्यक्ष, इन सबको चंडीगढ़ के लोगों ने हराया है। और धर्म और क्षेत्रवाद की राजनीति करने वाले लोगों को हरा के चंडीगढ़ की जनता ने एक मैसेज दिया है कि काम की राजनीति चाहिए, ईमानदारी की राजनीति चाहिए, ऐसी राजनीति चाहिए जो लोगों के काम की बात करे चुनाव में और चुनाव के बाद फिर काम करे। ऐसा ना हो कि पूरे 5 साल काम ना करे और चुनाव के वक्त आके धर्म की, क्षेत्रवाद की, नफरत की राजनीति फैलाए। यहाँ मैं चंडीगढ़ के एक एक वोटर को धन्यवाद करते हुए अपने कार्यकर्ताओं को बधाई देना चाहता हूँ कि उन्होंने अरविंद केजरीवाल जी के प्रति कायम भरोसे को चंडीगढ़ में स्थापित किया। हमारी पूरी टीम जो चंडीगढ़ की टीम है, जिन्होंने पूरे मेहनत करके पहली बार चुनाव लड़ के इतना ज़बरदस्त मैंडेट लोगों का हासिल किया, इतना ज़बरदस्त भरोसा लोगों का हासिल किया, ये काबिले तारीफ है। पहली ही बार में एकदम दिल्ली की तरह से, जैसे दिल्ली में पहली बार लड़ी थी, चंडीगढ़ में भी पहली बार लड़ के जो भरोसा कायम किया, तो एक एक कार्यकर्ता को मैं उसके लिए बधाई देता हूँ। और विशेषकर हमारे कन्वीनर प्रेम गर्ग जी, हमारे इलेक्शन कैंपेन के मुखिया प्रदीप छाबड़ा भाई, सतीश सैनी जी, और इन सब के बीच सूत्रधार की भूमिका इनको गाइड करने वाले हमारे दिल्ली से एमएलए जिन्होंने पूरे कैंपेन को यहाँ मैनेज किया, जनरल सिंह जी, मैं सबको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ इस अवसर पर। उन सबने और पूरे कार्यकर्ताओं ने सबने मेहनत करके जिस तरह से पहली बार लड़े गए चुनाव में ही अरविंद केजरीवाल जी की राजनीति को लोगों के दिल में, लोगों के मन में स्थापित किया, वो बहुत काबिले तारीफ है। मैं यही कहना चाहूँगा कि लोगों ने भरोसा जताया है केजरीवाल जी की राजनीति पे। अभी तो नतीजे आ रहे हैं, आए हैं, फाइनल हुए हैं, अब सर्टिफिकेट आए हैं, लोगों के हाथ में मिले हैं, तो धीरे धीरे आगे की भी रणनीति तय करेंगे। और बाकी सब जगह, क्योंकि लोगों, अब तो ये क्लियर है कि लोग चंडीगढ़ के विकास को वोट देना चाहते हैं, तो बाकी पार्टियों में भी जो लोग चंडीगढ़ के विकास को प्राथमिकता देना चाहते हैं, जो लोग चंडीगढ़ को आगे ले जाना चाहते हैं, मैं उनको अपील करूंगा कि वो आए और हाथ थामें, साथ में मिलें और चंडीगढ़ को एक नया स्वरूप देने का, ब्यूटीफुल चंडीगढ़ को आगे बढ़ाने का सपना है वो पूरा करेंगे। अच्छे मनीष जी, 18 सीट चाहिए होती है लेकिन 14 सीट है, क्या कोई अलायंस किया जाएगा आपका, किसके साथ किया जाएगा, क्या करेंगे? कैसे किसके साथ किया जाएगा? अभी तो आज हम थोड़ा नतीजों को देख रहे हैं, चंडीगढ़ पे भी बात करेंगे। चंडीगढ़ बीजेपी प्रधान ने कहा कि मेयर तो बीजेपी ही लाऊगी, लगता है कि उन्होंने कोई हैगा इस वेले कोई युकम का यक्का जो कॉन्फिडेंस है, वो तो वो बताएंगे, लेकिन हमारा मेयर बनेगा, आम आदमी पार्टी का मेयर बनेगा, ये जनता ने मैसेज दिया है, जनता ने मैंडेट दिया है और यही मैंडेट आगे बढ़ेगा। क्या आप कांग्रेस से सपोर्ट, अगर कांग्रेस कहती है कि ठीक है मैंडेट आपको मिला, हम हर पार्टी के अच्छे लोगों का स्वागत करेंगे। और कई लोगों से जो जितने भी जीत के आए हैं उनमें से कई लोगों ने अपनी इच्छा भी जताई है कि भाई चंडीगढ़ के लोगों ने जो मैंडेट दिया है उसके साथ खड़ा होना। वो अच्छे लोग बीजेपी के भी हो सकते हैं, हो सकते बीजेपी का मनीष जी, पंजाब ने तो पहले ही मन बनाया। मनीष जी बीजेपी कह रही है, अरुण सूद ने अभी बात हुई हमारी, उनका कहना है कि किसी भी कीमत पे आम आदमी पार्टी का समर्थन नहीं करेंगे और मेयर बनाने में कोई मतलब उनका सहयोग नहीं करेंगे। और जिस तरह का उनका कॉन्फिडेंस लेवल है, चाहे संजय टंडन जी हो या अरुण सूद हो, वो कहते हैं कि अभी भी हम सरकार बनाएंगे, हमारे पास लोग आएंगे और आम आदमी से ही आएंगे। पार्टी का कॉन्फिडेंस तो
चंडीगढ़ के लोगों ने तोड़ दिया है। बहुत गुरूर में थी, बहुत ओवर कॉन्फिडेंस थी, लोगों ने तोड़ दिया। सर क्या सर किसानों की तरफ से अपना अलग मोर्चा बनाया गया है, क्या आपके साथ किया जाएगा? जो आई सी अरविंद जी उन्होंने कहा कि बहुत दिक्कतियां वहां चल रही हैं, एक गलत भी हो सकती है, हो सकता है कोई सच्चाई भी हो, एक र्यूमर ऐसे ऐसा चल रहा है कि ऐसा अनाउंसमेंट प्रधानमंत्री कर सकते हैं, पर इस बारे है कोई सानू इस तरह की ऑप्शन नहीं। मान साहब एक सवाल रहा है हमेशा कि दिल्ली पूरी स्टेट नहीं हैगी, इस करके बहुते काम जो करना चाहते थे नहीं कर देते गए। पंजाब के हम चंडीगढ़ की अभी जो गल कर लिए भी उतने भी अधिकार पूरे नहीं होंगे, थोड़े को इतने भी एक्सक्यूज बार बार मिलेगा कि पूरे अधिकार नहीं। एमपी से दिल्ली में पूरे अधिकार नहीं होने के बावजूद वो करके दिखा दिया जो कांग्रेस और बीजेपी 70 साल में करके नहीं दिखा पाए चंडीगढ़ में।